यहाँ बैठ जाओ यहाँ किसी को भी पैर छूने की ज़रूरत नहीं है आप बैठ जाओ आप सीधा हमसे बात कर सकते हो आपका क्या नाम है अंकल मेरा नाम हीरा भाई हिंदलानी है आप कहाँ रहते हो मैं सुरेंद्र नगर में रहता हूँ सुरेंद्र नगर में रहते हो आप अच्छा है आप क्या बिजनेस करते हो मैं जवेहेरा बेचने का काम करता हूँ स्टोन का फिर उसमें मुझे एक दिन बहुत ही बड़ा लॉस हो गया तो मैंने बहुत सोचा कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ कहाँ जाऊँ कहाँ नहीं वैसे मैं बहुत जगह पर गया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हो रहा था कोई कहता आपके पैसे दो महीने में आ जाएंगे तो कोई कहता तीन महीने में आ जाएंगे तो कोई कोई जगह ये भी कहा है कि अपना पैसा भूल जाओ अब कुछ नहीं हो सकता लेकिन कैसे भूल जाओ मेरी कोई छोटी अमाउंट नहीं थी कि मैं भूल जाऊँ तो आपकी कितनी अमाउंट थी मेरी अमाउंट लगभग लगभग करीब से कम से कम देखने जाओ तो फिर भी लगभग बीस तोला सोना आ जाए आज की तारीख में बीस तोला सोना जाए इतना था आपका पैसा हाँ तो आपने क्या किया फिर मैंने फिर भी हार नहीं मानी और मैंने आपका वीडियो सोशल मीडिया पर देखा तो मैंने सोचा कि इतना सब कुछ किया है तो ये भी ट्राई कर लेते हैं इसमें क्या है तो आपने क्या फिर क्या किया मैंने ट्राई किया आपसे मिलने आया था मैं आप हमसे मिलने आए थे और कब आए थे मैं आपके पास लगभग तीन महीने पहले आया था तीन महीने पहले आए थे तो मैंने आपको कुछ उपाय बताया था हाँ आपने मुझे सनी देव का मंत्र दिया था और कहा था कि आपका काम हो जाएगा तो आपका काम हुआ कि नहीं हुआ नहीं मेरा काम हो गया मेरा जो पैसा था वो धीरे धीरे पूरा वापस आ गया आपने मंत्र दिया था उसका जाप मैंने जब करता था तब एक रात को शनिदेव मेरे स्वप्न में आए तो मैं बहुत खुश हो गया हाँ स्वप्न में आए खुद चल कर तो शनिदेव ने मुझे बताया कि तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है मैं शनिदेव हूँ और जो तुम जाप कर रहे हो उससे मैं बहुत प्रसन्न हूँ और तुम्हारा जो रुका हुआ पैसा है वह धीरे धीरे वापस आ जाएगा ऐसा कर कर चल चले गए ऐसा शनिदेव ने कहा आपसे हाँ ऐसा कहा मुझसे और मैं एकदम जट से बैठ कैसे बैठ गया अपने बिस्तर पर और मैंने घड़ी की ओर देखा तो सुबह के ठीक पाँच बज के पंद्रह मिनट हुए थे और जहाँ तक मैं मैंने सुना है सुबह का सपना सच होता है और मेरा भी सपना सच हो गया और मेरा पैसा वापस आ गया तो मैंने जो आपको मंत्र दिया था लिखकर आपने उसका जाप कितने टाइम किया मैंने दो महीने तक कंटिन्यू जाप किया आपने दो महीने कंटिन्यू चालू रखा हाँ तो आप आप ये मानते हो शनिदेव का मंत्र का जाप करने के बाद आपका काम पूरा हुआ है हाँ मैं ये मानता हूँ कि शनिदेव का मंत्र जाप करने के बाद ही मेरा ये काम पूरा हुआ है तो ठीक है अंकल जो मैंने मंत्र लिख कर दिया है उसका जाप नियमित करना और आपको आपके पास जब भी टाइम मिले तो आप महीने में एक बार खम्बा शनिदेव मंदिर दर्शन करने आ जाना ठीक है जय शनिदेव ठीक है जय शनिदेव